जदि गोटे कोइन को दुई जन मध्य 10 थर हेड टेल करा जाए ना शर्त यह कि हेड वाला हेड ही मागिबो टेल वाला टेल मागिबो। एवं मत कहतु जड़े अधिक रु अधिक केत थर हारी पार केत थर जीति पार। शुण जड़े अधिक रु अधिक 8 थर हारी पार यार अर्थ केत थर जीति 2 थर तो 2 थर कि जादू टोना कर जादू कर अरे प्रकृतिर नियम जदि जन 10 थर ट्राई करछि ना से निश्चित सफलता पाइबो कारण ताको प्रकृति ही बुझते निराश कौन क्षेत्र में हो ना सफलता अच्छी चेष्टा कर।